नहीं लकी उठ जाओ। ये क्या है भैया? ये चीज का ओ भैया अभी आप बताइए। थोड़ा छाव भी देना दो समय। गरम है था? सही गरम है। हाँ सही तो गरम है। कुछ नहीं ऑफिस में बैठे। आदि हट आदि इधर देख आदि यूट्यूब मुर्गी लोग पलटी लगो तो इधर देख ओए सदाम इधर देख यूट्यूब में डाल रहे हैं। मेरा इधर देखिए यूट्यूब में डाल रहे हैं। मेरा गलत चीज डाल। लकी मेरा तेरा इसका ले। लकी मेरा इसका ले। लिए बाबा लिए। हाँ इसका ले। एग्जाम खत्म हो गया दे फिर आपका मेरा यार लड्डू गिर जा रहा है ठंडी में। अभी ये नीचे पॉटी तो कर दिया है। चलाओ इसको चला। हाँ मॉल भाई बच्चा अभी बच्चा है भाई। थोड़ा ही तो किया ऐसा किया। फोटो तो आएगा तब ना। क्यों कर रहा है बच्चा? थोड़ा ही तो कर रहा हूँ। मत कर अभी बच्चा है ये। इधर वाइब्रेट नहीं, इधर छोटा दिमाग होता है, इधर मत होता है, इधर छोटा दिमाग होता है, इधर मत छोड़ना। जाना फट कर बोला है। तेरा फोटो लेना पड़ेगा, रुक अभी मैं इधर से छोड़ हमको नहीं कराना। देख रहे इसका चलाओ रे इसको चलाओ ना। चलाओ इसको चलने का मन नहीं है। लकी सुन इसको दोनों तरफ से वीडियो बना, दोनों तरफ घूम के वीडियो। अभी ठीक है। ले बोल कुछ बोल। लकी देखिए आपका बेबी पैरोट, हाउ टू फीड बेबी पैरोट। इट इज रनिंग लाइक दैट। आगे कपड़ा गंदा हो रहा है। व्हाट बच्चा, व्हाट बेबी पैरोट। आदि का फोटो नहीं आ रहा, आदि का फोटो लो। आदि का फोटो हाँ अब सही अभी आ रहा है ना। अब इधर ले, इधर धूप है, बहुत छोटा है। इधर ले क्या? ठीक है सीलिंग से बनाओ क्लासेस। लकी इधर आ, ये यहाँ आ रहा है। तो लोग बोले ओए खोको इधर आ, कोको इधर आ। खुजला दे थोड़ा। हाँ देखिए पागल बच्चा को। इधर ये तो तुम आएगा। हाँ क्या चीज हो तुम, तुझको भी मालूम है? यही लाइफ आएगा, चला रेडी हो गया।